समझा कि हमें हिचकी क्यों आती। मतलब हमें तो बचपन से ये बताया गया है कि जब हमें कोई याद करता है हिचकी तब आती है। असली वजह क्या है मैं बताता हूँ। देखो, हमारे लंग्स के नीचे और पेट के ऊपर डायाफ्राम नाम की एक मसल होती है। अब ये डायाफ्राम ऊपर नीचे होता है जब हम सांस लेते हैं, ताकि लंग्स को जगह मिल सके अपने अंदर हवा भरने के लिए। तो होता क्या है, जब हम जल्दी जल्दी खाना ठूसते हैं या बहुत ज़्यादा खाना ठूस लेते हैं तो हमारे पेट में जगह ही नहीं बचती और हमारा पेट फूल जाता है। और इसके फूलने से डायाफ्राम को जगह ही नहीं मिलती ऊपर नीचे होने के लिए। तो डायाफ्राम अजीब तरीके से काम करने लगता है, जिससे लंग्स भी अच्छे तरीके से काम नहीं करती। इसकी वजह से गले में मौजूद एक मसल जो सांस लेते और छोड़ते वक्त खुलता और बंद होता है, उसके भी दौरे पड़ने लग जाते हैं और इसकी वजह से हमें हिचकी आती है।